लोग दंतेवाड़ा में पोस्टिंग है इसका, पुलिस विभाग में है, सर्विस में। तो साल भर से बहुत परेशान थे। इसको फेफड़ा से परेशानी था, खांसी आता था, खांसी से ब्लड आता था। दंतेवाड़ा में इलाज करवाए, जगदलपुर में एडमिट करवाए, पता ही नहीं चला बीमारी का। तो फिर यहाँ लेके आए रामकृष्ण में। कोई बताए ये रामकृष्ण अच्छा हॉस्पिटल है, ले जाइए बोल के। तो मैं यहाँ लेके आई। यहाँ गिरीश अग्रवाल सर से दिखवाए तो पता चल कि इसको फेफड़ा में परेशानी है करके। तो फिर इसका ऑपरेशन होगा बोल के सलाह दिए। तो फिर हम ऑपरेशन करवा हुआ और अभी ठीक है, स्वस्थ है, अच्छा है ऑपरेशन होने के बाद। यहाँ गिरीश अग्रवाल सर और विनोद आहूजा सर और डॉक्टर सौरभ जैन ऑपरेशन किए, अभी स्वस्थ है, अच्छा है। रामकृष्ण केयर हॉस्पिटल के सभी स्टाफ और डॉक्टर साहब को धन्यवाद।